हेलो फ्रेंड्स, मो ना हूँ सुंदर सिंह। आपण मैंने देखुं MKDT यूट्यूब चैनल। आज आपण मैं शिखा चाहूँगी आपंकर स्क्रीन रेकर्डिंग अच्छी स्क्रीन रेकर्डिंग साउंड आसना आप जहाँ कहते तार साउंड आसना कि जो भिडियो स्क्रीन रेकर्डिंग कर तार साउंड आसना कहीं आसना तार गोटे सेटिंग अच्छे से सेटिंग को ओपन कले ताहले जे साउंड आसो चलतु मोबाइल स्क्रीन को जीवा। मु बर्तमान आसी मोबाइल स्क्रीन को आपण मैंने देख पारे मोबाइल होम पेज रे अच्छी आपण मैंने एठी कौन करेंगे ना ऊपर स्क्रॉल डाउन करेंगे देख पारे ये फ्लाइट मोड तले स्क्रीन रेकर्डिंग बोली गोटे वीडियो आइकन अच्छी से कौन किसी समय क्लिक करंतु क्लिक कले देखिले ये गोटे सेटिंग ओपन हो आसला ये देखिए रेजोल्यूशन वीडियो क्वालिटी ओरिएंटेशन और साउंड सोर्स आपण कौन करेंगे ना साउंड सोर्स रे क्लिक करेंगे मोर क्लिक करेंगे जेहेतु मु वर्तमान वीडियो रिकॉर्डिंग करुच्ची स्क्रीन रिकॉर्डिंग करुच्ची से मोर साउंड सोर्स रो देख पारे डाहाण साइड रे माइक ओपन होगी अच्छी जेहेतु मोर माइक ओपन होगी अच्छी से मोर साउंड आपण मानक शुभा जाउथबो। मात्र एठी तीनटा ऑप्शन दे थाए म्यूट माइक और सिस्टम साउंड माने कौन करेंगे ना माइक ओपन करंतु आपण मानकर स्क्रीन रेकॉर्डिंग साउंड आसीज आपण मैंने स्क्रीन रेकॉर्डिंग कले आपण मानकर साउंड ऑटोमेटिक आसीज वीडियो टी भल लगी चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करूँ।